हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर मिनी ब्लॉग। तो ये मॉर्निंग रू मोर चाह पी देती देन तापर रेडी होकर बाहर जाइए ऑफिस जावाई। तो ये मुझे ऑफिस रे पहुँची जाइए एंड ये सकाल सकाल अलिया गाड़ी भी पलि आसी। तो अलिया गाड़ी गीत तो अपोज जेहेतु सकाल सकाल बाजे समस्ते ही इरिटेट होती, बट भुवनेश्वर पीपल आर सो अक्वेंटेड विथ दिस सॉन्ग। तो ये आसिकी मो सांग टे जाइलु बाहर को किसी स्नैक्स आणिक आसापी, बट जेहेतु सैटरडे थिला पाखरे जहाँ भी शॉप थिला सब तो क्लोज थिला। स्नैक्स तो मिल नाला आमको, बाकी खरारे बहुत सारा टैन हो जाइला। देन तापर ऑफिस रो आसला परे आमको जीवार थिला गोटे भोजी को, जोटा कि आम मंदिर ही होता। तो ये आम जाइलु सेठिकी से सब किसी प्रसाद होता तो खाइके आसलु एंड दिनटा मोर केमती भलरे जीव। तो दिस इज द मोय मोमेंट ऑफ द डे। सो वीडियो भल लगे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करेंगे।